गाइस देख सकते हैं हमारे स्कूल में, ये जो मेरी स्कूल है यही मेरी स्कूल है, और इसमें देख सकते हैं गाइस पानी भर चुका है और हम लोग हो गई है छुट्टी। गाइस ये हमारा ग्राउंड देख सकते हैं पूरा फिल हो चुका है। गाइस आप 1 महीने की छुट्टी तो आराम से मिल जाएगी। गाइस देख सकते हैं, गाइस आपको लुक दिखाते हैं इधर का पूरा ये जो ग्राउंड है हमारा पूरा जो ये है डूब चुका है। गाइस इधर अभी क्लास में, ये जो क्लास रूम है हमारा, इसमें पानी नहीं आया है और ग्राउंड में इधर पहुंच चुका है पूरा पानी।